हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं फार्मेसी सुशील आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप मेरे चैनल में न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करिए और प्रेस द बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, आज मैं एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं जिसका नाम स्नीजिंग है। स्नीजिंग अगर हिंदी में उसको बात करें तो छींक आना। तो विदाउट एनी वेस्टेज टाइम अपना वीडियो को हम शुरू करते हैं। मैं बात करने वाला हूँ स्नीजिंग के बारे में। तो सबसे पहले स्नीजिंग का डिफिनीशन देखते हैं। व्हाट इज स्नीजिंग? स्नीजिंग इज ए स्ट्रॉन्ग सडन अनकंट्रोल्ड ब्लास्ट ऑफ एयर थ्रू द नोज एंड माउथ। स्नीजिंग एक प्रकार का स्ट्रॉन्ग सडन अचानक अनकंट्रोल बिना कंट्रोल के एक एयर का ब्लास्ट होता है अपने नाक और कान के द्वारा। उसको हम लोग स्नीजिंग बोलते हैं। मीन्स छींक आना शरीर की एक ऐसी क्रिया होती है जिसके द्वारा शरीर नाक व गले के अंदर से उत्तेजित पदार्थों को बाहर निकाल देता है। छींक आने के दौरान मुंह से तेजी से हवा निकलती है जो पूरी तरह से अनैच्छिक होती है। छींक बिना किसी प्रकार की चेतावनी दिए अचानक आता है। अगर हम स्नीजिंग का दूसरे नाम से क्या जानते हैं, स्नीजिंग को दूसरे नाम से स्टर्नुटेशन के नाम से जानते हैं। स्नीजिंग इज नॉट ए सीरियस, यह एक प्रकार का किसी प्रकार का सीरियस बीमारी नहीं है या डिजीज नहीं है। इट कैन ऑकर्स एज ए पार्ट ऑफ एलर्जिक रिएक्शन। स्नीजिंग जो होता है एक प्रकार का एलर्जिक रिएक्शन होता है जो कि अपने बॉडी में अचानक डेवलप होता है। स्नीजिंग कैन यूजली बी प्रिवेंटेड बाय अवॉइडिंग इरिटेशन। अगर हमको स्नीजिंग को प्रिवेंट करना है तो तमाम प्रकार के इरिटेशन से हमको बचना होगा, जैसे डस्ट हो गया, तमाम प्रकार के एलर्जन रिएक्शन जो हमको बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं, उस रिएक्शन से हमको बचना पड़ेगा। अगर हम कॉजेस की बात करें, कॉजेज ऑफ स्नीजिंग में, तो पहला पार्ट्स ऑफ नोज जॉब टू क्लीन द एयर यू ब्रीथ मेक श्योर इट इज फ्री ऑफ डर्ट एंड बैक्टीरिया। इसमें बताया गया है कि अपने नोज का जो काम होता है कि अगर हम लोग जो सांस लेते हैं, हम लोग जो ऑक्सीजन लेते हैं, जो हम लोग ब्रीथ करते हैं, हम लोग वो फ्री ऑफ डर्ट फ्री ऑफ बैक्टीरिया होता है। इसमें वही लिखा गया, पार्ट ऑफ नोज जॉब टू क्लीन द एयर यू ब्रीथ मेक श्योर इट फ्री ऑफ डर्ट एंड बैक्टीरिया। बैक्टीरिया और डर्ट से बिल्कुल फ्री रहता है जो भी हम लोग सांस लेते हैं। इन मोस्ट केस द डर्ट एंड बैक्टीरिया गेट इंटर इनटू द सेंसिटिव म्यूकस मेम्ब्रेन। कुछ केस में ऐसा हो जाता है कि बैक्टीरिया और डर्ट जो कि इंटर कर जाते हैं अपने मुंह और नाक के थ्रू म्यूकस मेम्ब्रेन तक पहुंच जाते हैं, जो कि नोज और थ्रोट के इन साइड में पहुंच जाते हैं। उस कंडीशन में क्या होता है, व्हेन दिस मेम्ब्रेन बिकम इरिटेटेड, वो क्या करते हैं, अपने मेम्ब्रेन को, म्यूकस मेम्ब्रेन को क्या करते हैं, इरिटेट करते हैं। तो उसमें कंडीशन क्या जनरेट होता है, पहला एलर्जिक कंडीशन जनरेट होता है, दूसरा इन्फेक्शन जनरेट होता है। एलर्जिक मतलब पहला अगर किसी से वो चिपकेगा तो पहला खा जाएगा, खजली आएगा। देन अगर वहाँ से वो नहीं गया तो वहाँ पे इन्फेक्शन का चांसेस बन जाता है। तो इसमें दो प्रकार का एलर्जिक और इन्फेक्शन, दो प्रकार के कॉजेस हो सकते हैं। नेक्स्ट वन, अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें तो वंस दे हैव डिटरमाइन द कॉजेज ऑफ योर म्यूकस वीकनेस। सबसे पहले आप अपने म्यूकस मेम्ब्रेन के वीकनेस के बारे में पता करिए। डॉक्टर आपको म्यूकस मेम्ब्रेन के बारे में पता करता है। योर हेल्थ केयर प्रोवाइडर विल रिकमेंड द अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट। आपका जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर होता है, जो कि डॉक्टर होता है, आपको रिकमेंड करता है एक अच्छा ट्रीटमेंट। सम केस में सम एंटीहिस्टामिनिक ड्रग अवेलेबल टू प्रिवेंट एलर्जी। कुछ एंटीहिस्टामिनिक जो कि एलर्जी को प्रिवेंट करते हैं, स्नीजिंग को प्रिवेंट करते हैं, वो दवाएं आपको देता है। नेजल स्प्रे जो कि अवेलेबल है प्रिवेंट एलर्जी के लिए। इफ़ यू हैव इन्फेक्शन सच एज कॉमन कोल्ड, अगर आपको कॉमन कोल्ड जैसा इन्फेक्शन हुआ है और फ्लू हुआ है, योर ट्रीटमेंट ऑप्शन इज लिमिटेड। दिस केस यूज एंटीबायोटिक। उस केस में आपको एंटीबायोटिक यूज करना पड़ेगा। सम होम रेमेडीज ऑफ स्नीजिंग। कुछ होम रेमेडीज जो कि स्नीजिंग का है उसके बारे में हम बताएंगे। घरेलू उपचार कैसे हम स्नीजिंग को कम करते हैं।
सबसे पहले यूज ऑफ काढ़ा। हम लोग यूज ऑफ काढ़ा को यूज करें, जो कि अपने सर्दी खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। गेट मोर विटामिन सी। विटामिन सी जो कि अपने इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करता है, इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है। वो हमको विटामिन सी लेना चाहिए, जो कि ऑरेंज में पाया जाता है, लेमन में पाया जाता है, कीवीज में पाया जाता है एंड गुआवा में पाया जाता है। थर्ड वन, जिंजर एंड तुलसी। जिंजर एंड तुलसी कैन हेल्प यू टू लॉट ऑफ फाइटिंग ए कोल्ड. Adding them to your tea is a nearest and most reliable way to combat sneezing. You can also boil 3 to 4 tulsi leaves with a little ginger for added benefit. आप अपने चाय में जिंजर और तुलसी के पत्ते को ऐड करके गर्म करके पी सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा लाभकारी है। चौथा, अगर आंवला की बात करें तो आंवला भी एक रिच सोर्स है, एंटीऑक्सीडेंट एंड एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है आंवला में। दीज एलिमेंट बिल्ड आवर इम्यूनिटी। ईटिंग 3 to 4 आंवलाज ए डे। हर दिन आपको 3 से 4 आंवला खाना है। एंड ड्रिंक आंवला जूस 2 to 3 टाइम ए डे टू हेल्प टू बूस्ट इम्यूनिटी। आपको 2 से 3 टाइम आंवला का जूस पीना, जो कि आपको इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। च्यू बाय कार्डमम। आपको बाय कार्डमम, जो कि अनदर ग्रेट इंग्रेडिएंट हैज़ प्रॉपर्टी टू हेल्प टू द रिड्यूस स्नीजिंग। एक ऐसा प्रॉपर्टी जो होता है कार्डमम, जो कि आपके स्नीजिंग को, आपके इन्फेक्शन को कम करता है, रिड्यूस करता है। आई रिक्वेस्ट 8 डे 2 and 3 कार्डमम। इलायची, कार्डमम को हम लोग इलायची बोलते हैं, यूज करते हैं, यूज करो तो उसमें भी आपको स्नीजिंग में काफ़ी राहत मिलेगी। तो दोस्तों, ये था हमारा स्नीजिंग का वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए मेरा वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।